अरे ये मेरी पगड़ी तेरे पैरों में पड़ी है, अगर तू चाहे तो उसको रौंद के चली जाए और चाहे तो इसकी लाज रख ले और इस शादी के लिए मान जा। मेरी दी तो मेरी बड़ी लाडली है, मैंने तुझे बड़े लाडों से पाला है। कोई भी बाप अपनी बेटी से इतना प्यार नहीं करेगा जितना मैंने तुझे दिया है। अगर मैंने तेरे लिए पूरी जिंदगी इतना किया है तो मेरा भी हक बनता है कि मैं तुझसे कुछ अच्छा एक्सपेक्ट करूं कि मेरी बेटी मेरे लिए अपनी मतलब मेरी बात मानेगी, मेरा मेरा गरूर नहीं तोड़ेगी, मेरा फख्र नहीं तोड़ेगी। तो मैं तो कहता हूँ ये जो बाहर के रिश्ते होते हैं ना, ये बस ऐवें से होते हैं। उनके साथ शादी करना मतलब सारी जिंदगी जो है, मैं चाहता हूँ मेरी बेटी खुश रहे, इसलिए मैंने तुम्हारी फूफो के लड़के के साथ तुम्हारी शादी तय कर दी है। और मुझे यकीन है कि तुम जो है ना मेरी बात का मान रखोगी। जे अगर तूने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तेरी माँ को तलाक दे दूंगा। अब तू सोच ले, शादी करनी है या माँ को तलाक दिवानी है। बेटा मैं तो पसंद की शादी के हक में हूँ, मैं खिलाफ नहीं हूँ। मैंने भी तुम्हारी माँ से पसंद की शादी की है, लेकिन मसला ये है कि जब तुम पैदा हुई थी ना तो तुम्हारी फूफो ने तुम्हें मांग लिया था मुझसे और मैं उस वक्त इनकार नहीं कर सका। बचपन का रिश्ता हुआ हुआ है, मैं कैसे तोड़ सकता हूँ ये रिश्ता अपनी बहन के साथ। बेटा कल तुम्हारी शादी है, कल तुम्हारी मायूं होगी। मैंने तुमसे पूछे बगैर तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया। मुझे पूरी तसल्ली है कि तुम मना नहीं करोगी। मेरी बेटी खुश तो है ना, मुझे पता है मेरी बेटी बहुत खुश है। पसंद की शादी करनी है तूने, उसी के साथ करनी है। क्या करता है वो? कुछ भी नहीं करता, पढ़ता है अभी, कल को नौकरी लगेगी, लगेगी भी कि नहीं लगेगी। हर तीसरा बंदा यहाँ पे बेरोजगार फिर रहा है। हम तो तुम्हारा भला चाहते थे, लेकिन ठीक है, अगर तुमने अपनी पसंद की शादी करनी है तो करो। मैं कर रहा हूँ तुम्हारी शादी, लेकिन आज के बाद तुम हमारे लिए मर गई। कभी जिंदगी में अपनी शक्ल मत दिखाना हमें। ना मतलब तुम्हें रोना किस चीज़ का है? किस चीज़ का रोना पिटना डाला हुआ तूने? और कौन से तुझे कंजरों के घर भेज रहे हैं, शादी करवा रहे हैं? तेरी एक सगी फुफ्फो है तेरी, तुझे इतना प्यार करती है, बचपन से तुझे इतना प्यार लाड दिया है उसने। ईद पे ईद के ईद सूट देती थी, उस वक्त सूट लेते हुए तो तुझे मौत नहीं पड़ती थी, अब तुझे शादी करते हुए उसके घर जाते हुए मौत पड़ रही है। पसंद की शादी आई, बड़ी पसंद की शादी करने वाली हूँ, लगाऊंगी इधर से एक पसंद की शादी। चल जा, चुप करके तैयारी कर अपनी। बेटा शादी तो तुम्हारी तय कर दी है हमने, चाहो तो करो चाहो तो ना करो। नहीं करोगी तो हर चीज़ से आग करके तुम्हें घर से निकाल देंगे, और अगर कर लोगी तो खुश बसोगी, सारा कुछ तुम्हें ही दे देंगे। और अगर तुम नहीं करोगी शादी तो ये याद रखना कि इज्जत तुम्हारी रहनी नहीं है, तो फिर इस ज़िंदगी में जीने का क्या फ़ायदा? खुदकुशी करके मर जाऊँगी मैं। आज तुम्हें माँ बाप की मजबूरी नजर आ रही है, जब मुझे कहती थी कि मुझे 50 का इजी लोड करा दो, 100 का इजी लोड करा दो, 4000 दे दो, 5000 दे दो, मैंने कभी तुम्हें मना किया? आज तक मैंने कभी तुम्हें मना किया?
जब मर्जी तुमने कहा मुझे शॉपिंग करवाओ, मैं तुम्हें शॉपिंग पे ले गया। मैंने तुम्हें दही पल लेके रेडी करके खड़े हो गए, मैंने तुझे दही पल लेके लाया, मैंने कभी खुद नहीं खाए थे। आज तुम कहती हो कि तुम्हें मुझसे प्यार है, लेकिन तुम मुझसे शादी नहीं कर सकती। रोते हैं मर्द, तकलीफ होती है मर्दों को भी। देखो मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन मैं मजबूर हूँ। मैं अपने माँ बाप को ऐसे नहीं छोड़ सकती, उनको रोता धोता, उनकी इज्जत मेरे हाथ में है, मैं उनकी इज्जत नहीं बर्बाद कर सकती। मुझे माफ कर देना हो सके तो। अगर तुम कहते हो तो मैं तुम्हारे गिफ्ट वापस कर देती हूँ, लेकिन मुझे पता है तुम ऐसा कहोगे नहीं। मुझे माफ कर देना सरफराज, मैं तुम्हें धोखा नहीं देना चाहती थी। मैं तुम्हें धोखा दे भी नहीं रही, मुझे पता है तुम मुझे समझोगे जिस तरह अब तक तुम मुझे समझते आए हो। अल्लाह के बाद लेकिन मसला यहाँ पे अपनी पसंद का आ जाता है। हमारे माशरे में पसंद की शादी करना एक बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता है, जबकि इस्लाम में इस चीज़ की कोई पाबंदी नहीं है। अगर लड़की अपनी पसंद की शादी करना चाहती है, वो अपनी पसंद घर वालों को बता दे, तो घर वालों को चाहिए उसकी शादी के बाद। ये जो तरह तरह के केसेस आते हैं रोज कि जी इसकी डेथ हो गई, उसने खुदकुशी कर ली, लड़का लड़की मर गए, कितने ये भाग गए, फिर पूरी जिंदगी माँ बाप रोते रहते हैं, जमीन रोते रहते हैं, तो उससे बेहतर है कि पहले ही सोच समझ के अपने बच्चों की शादी अपनी मर्जी से कर दें। बड़े भाषण झाड़ रही है, उठ फूफू आई ने रिश्ता लेके तेरा।